हेलो एवरीवन, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। वेलकम बैक टू माय चैनल इंडियन लाइफ स्टाइल। और ठंड हमारे यहाँ बहुत बढ़ चुकी है और सभी को थोड़ी बहुत जुकाम जैसा हो गई है। तो आज मैं एक घरेलू नुस्खे बनाने जा रही हूँ जो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी और ये बच्चों के लिए बहुत फायदेमंद होगी क्योंकि ये जो हम बनाने जा रहे हैं उसे बच्चे नहीं खा सकते हैं लेकिन जब इस तरह आप बना के दीजिएगा तो वो खा लेंगे। तो ज़्यादा देर ना करते हुए चलिए किचन में चलते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये अदरक है जिसको मैंने अच्छी तरह से धोकर इसे पील कर लिया है और इसे आप छोटे छोटे इस तरह के टुकड़े काट कर इसे आप ग्राइंड भी कर सकती हैं। ये जो महीन वाले ये कद्दूकस है इससे हम ग्रेट भी कर सकते हैं। तो मैं इसे ग्रेट करके देखती हूँ कि ये ग्रेट हो रही है कि नहीं, क्योंकि ग्रेट होने से ना ये एक जैसा हो जाएगा। तो ये ग्रेट हो रहे हैं तो मैं ग्रेट करके आपसे मिलती हूँ। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं ये अदरक को हमने ग्रेट कर लिया है और ये हाफ कप के करीब हो चुकी है। तो हाफ कप में हमें 1 कप गुड़ लगेगी। आप गुड़ या चीनी दोनों यूज कर सकते हैं या आप सिर्फ गुड़ से बना सकते हैं या सिर्फ चीनी से भी, ये आपकी मर्जी है। तो ये हमने हाफ कप ये हमने गुड़ लिया है और इसमें हम हाफ कप चीनी ऐड करेंगे और इसमें ये ब्लैक सॉल्ट, व्हाइट सॉल्ट और ये इलायची का पाउडर, बस इतना ही इंग्रेडिएंट्स लगेगी। तो चलते हैं हम गैस के पास। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं हमने गैस ऑन करके पैन चढ़ा दी है और इसमें हम 1 चम्मच ये घी ऐड करेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं, अगर नहीं तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब घी हमारी मेल्ट हो गई है तो इसमें यह घिसी हुई अदरक हम ऐड, इसे हम सिम फ्लेम पर थोड़ी देर भूनेंगे और ये सारी जो प्रोसेस है वो उसमें गैस का फ्लेम बिल्कुल सिम रहेगा। ये तेज आंच पर इसे नहीं बनाएंगे, नहीं तो आपका रेसिपी ख़राब हो सकती है। तो फ्रेंड्स, ये 1 मिनट करीब हो चुके हैं। तो 1 मिनट भूनने के बाद हम इसमें ये जो शुगर और गुड़ हम रखे हैं इसको हम ऐड कर देंगे और ध्यान रखें कि गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रहनी चाहिए। अब इसमें हम 1 चम्मच ये नमक ऐड करेंगे। ये हाफ चम्मच ये ब्लैक सॉल्ट है, इसको भी हम ऐड करें और 1 चम्मच इलायची का पाउडर ऐड करेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद है तो इसे नहीं ऐड करें और इसे लगातार चलाते हुए पकानी है। और एक बार मैं फिर से याद दिला देती हूँ कि सारे प्रोसेस में गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रहेगा। अगर ये थोड़ा सा भी हाई कीजिएगा तो ये गुड़ जल जाएंगे और इसकी टेस्ट भी ख़राब हो जाएगी। अब ये हुआ कि नहीं ये कैसे हम चेक करेंगे, तो उसके लिए हम एक ये बाउल में पानी लेंगे और इसमें हम थोड़ी सी डालेंगे। अभी ये देखिए ये बंद नहीं रहा है तो इसका मतलब अभी ये और पकेगा। अब ये कुछ देर और हो चुके हैं तो मैं अब फिर से एक बार चेक करती हूँ। और देखिए ये पानी में घुल नहीं रहे हैं, ये इस तरह का हो गया है तो ये हो चुका है। अब हम इस चकले पर ये ऑयल से ग्रीस करके रखी हूँ और झटपट इसको इसमें हमें पलट देना है। अब इसे थोड़ी देर के लिए हम ठंडा होने देंगे। अब थोड़ी सी ये किशमिश हम ऊपर से इस पर लगा देंगे, ये आपके इच्छा पर है, ये कोई ज़रूरी नहीं है। अब थोड़ी सी ये ठंडे हो चुके हैं तो इसी समय हम इसमें कट लगा देंगे। अगर ये ज़्यादा जम जाएगा तो फिर कट नहीं लगेगा। तो फ्रेंड्स, उसको तो हम जमने के लिए छोड़ दिए हैं और उसमें 2 से 4 घंटे लग जाएंगे जमने के लिए। और जो हमें थोड़ा सा ही रख लिए थे तो इसको हम लड्डू जैसा भी बना लेंगे।
और थोड़ा थोड़ा सा गर्म रहना चाहिए। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं इस तरह के हम लड्डू जैसा भी बना लिए और ये थोड़ी देर के बाद ये सूख जाएगा तो ये भी कड़ा हो जाएगा। तो इसको हम किसी डब्बे में भर के रख सकते हैं और इसको दवा के रूप में हम यूज कर सकते हैं। तो ये रेसिपी आप सभी को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में बताइएगा और मेरे साथ मेरी वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद।